Assalamu alaikum guys, this is Hilal Farooq and this video is for you from Substacks. Today your topic is while loop. Okay, as I told you that this is the loop that is used. It is a type of loop that checks condition first. If condition, if it, that means condition is true, then enters into the block and executes the statement or statements, and once the condition gets false, then it will not execute any statement. ठीक है, तो ये चीजें while condition, if it is false, then it will not enter into this, it will not increment, it will not decrement, or it, I may say that it will not execute any statement. If condition is false, if condition is true, then it will execute these statements. This is basic criteria of a loop. Once it gets false, it comes, once it gets, condition gets false, then it comes here and executes these statements. Okay, executes this statement. Now I will show you practically what's happening inside, okay, the while loop. See what I will do. I will go here, open this table. I'll open a new file for you. We will name it as, we'll save it first. No, okay, I will save now this as while loop, while loop.c. Understand this fully. I will explain what is happening inside this loop. Hash include, as you know, this is preprocessor directive and studio.h. this is header file. Okay, this is header file. Now what I will do, I will start with main. Okay, I will do this. See, I will declare a variable int I and I will start initialize it with, okay, I will start it with 0. Okay, now what I will do, I will write down while. Okay, I started while loop as per syntax. We will go as per syntax. See, I will show you the syntax of what I wrote over here. See, while, and after that, this is not, this was not with it. I will remove this. Okay, while, then condition. Condition is basically, it's an expression. Okay, it's an expression. Expression means which is between two operands. Okay, we can make expression between two operands. Okay, I will make it 10. This is expression. Okay, this is expression. And over here, within this loop, within these two, you know, parentheses, we are saying this is an expression and we name it as conditional expression. Okay, this is, now this is becoming a condition for us. In while loop, we are saying this is a condition, else this is a, else this is an expression. Okay, now I will start. This is as per syntax. I am going right statement 1, statement 2, statement n. I will go with single statement. Okay, I will go with single statement. I will write down a single statement, a print f, just I wrote in do while loop. Okay, I will write the same statement in while loop also. This is Substacks and I am learning C. This is single statement. After that, I will make it I plus plus. Okay, how many times this loop will run? This loop will run 10 times. Okay, this loop will run 10 times. Okay, I will remove this, else it will run, it will run 11 times. Okay, because its index is starting from 0. We are starting number from 0. It will, if I may not remove this equal sign, then it will
run, it will run 11 times. Okay, I removed equal sign from this. So now this will run how many times? Only 10 times. Okay, now we will see. I will put the same statement over here, printf. मैं लिखूंगा यहां पे our next same statement that I wrote in do while loop. Okay, next statement, our next statement got executed. Okay, executed. Okay, now I will close this, I'll terminate this, and I will write down another function that is used for holding the screen. This function is used for holding the screen, this one. Okay, this will hold our output screen. So main ek cheez dunga, kitni dafa ye loop chalega? 10 dafa. Pehli cheez ye karega kyunki aapko jaise maine bola ki ye sequentially chalte, pehle first line uthayega, uske baad पहले फर्स्ट लाइन उठाएगा, उसके बाद जो फर्स्ट लाइन उठाएगा उसके बाद वर्ड बाय वर्ड चलेगा. ठीक है, फर्स्ट उठाएगा ये कीवर्ड, उसके बाद ये, और नेक्स्ट में स्पेस उठाएगा, उसके बाद ये आई उठाएगा, उसके बाद इक्वल, उसके बाद जीरो, उसके बाद टर्मिनेटर, उसके बाद इसको इनिशलाइज करेगा. इसको ये इंस्ट्रक्शन मिलेगी कि मुझे ये आई जो है इनिशलाइज करना है विद जीरो. उसके बाद ये वाइल पे आएगा, सेकंड लाइन ये उठाएगा, वाइल देखेगा, उसके बाद आई को देखेगा, आई में वैल्यू डालेगा जस्ट लाइक दिस, जीरो जीरो. इंटरनली इसको रिप्लेस करेगा विद जीरो, फिर करेगा, बोलेगा जीरो इज़ लेस देन टेन, हाँ जी है, फिर आएगा यहाँ पे, फिर जाएगा यहाँ पे, फिर इसको प्रिंट कर देगा. ठीक है, उसके बाद आई प्लस प्लस कर देगा, यानी कि आई बनेगा अब वन, आई बिकम्स वन. उसके बाद फिर से जाएगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जाएगा इस वाली लाइन पे, फिर से यहाँ पे आएगा, इस तरह से यहाँ पे आएगा, फिर से कंडीशन चेक करेगा. इस वक्त वैल्यू है आई का वन, तो वन इज़ लेस देन टेन, हाँ जी है, तो जाएगा इसके इन, फिर से प्रिंट एफ ये स्टेटमेंट कर देगा. ठीक है, फिर बनेगा ये टू, ठीक है, टू बनेगा, इंक्रीमेंट कर देगा, फिर से आएगा यहाँ पे वाइल पे, फिर चेक करेगा टू, आई का वैल्यू इस वक्त टू है क्योंकि आई का वैल्यू यहाँ पे ओवरराइट हो जाता है. ठीक है, नया वैल्यू आ जाता है इस लोकेशन में, तो आई वैल्यू यहाँ पे टू करेगा चेक, टू इज़ लेस देन टेन, हाँ जी है, तो ये कर देगा प्रिंट. ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे इसको थ्री बना देगा, फिर जाएगा फिर से यहाँ पे, फिर बोलेगा इसको थ्री इज़ थ्री जी लेस है कि नहीं है, हाँ जी लेस है. तो आप देख रहे हो यहाँ पे ये कर रहा है टू रिटर्न. ठीक है, थ्री इज़ लेस देन, फाइनली इसको यहाँ पे इस वाले इसमें मिल जाता है, इस एक्सप्रेशन का मिल जाता है, यहाँ पे हमें क्या मिल जाता है, ट्रू मिल जाता है. ठीक है, तो ट्रू करके ये फिर रन हो जाता है. ठीक है, जब तक इसको ट्रू मिले तब तक ये स्टेटमेंट कंटिन्यूसली एग्जीक्यूट करता जाएगा. ठीक है, तो ये थ्री बनेगा, फिर जब ये पहुंचेगा कहाँ पे पहुंचेगा, नाइन पे, नाइन पे, तो नाइन, नाइन से क्या होगा, नाइन इज लेस देन टेन, हाँ जी है, नाइन इज लेस देन, फिर इंक्रीमेंट टेन कर देगा इसको, फिर क्या बोलेगा यहाँ पे, 10 is less than 10, नहीं जी 10 is not less than, तो कंडीशन हमारी फॉल्स हो गई. ठीक है, तो कंडीशन फॉल्स हो गई, तो जो ही ये फॉल्स हो गई, ये क्या था यहाँ हमारे पास, ये मैं इंटरनल बोल रहा था, क्या हो रहा है इंटरनली, कंपाइलर क्या कर देता है इसके साथ ड्यूइंग एग्जीक्यूशन. ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक चीज़ करूँ, जो ही ये फॉल्स बन गया क्योंकि आई का वैल्यू 10 हो गया, तो ये सीधे कंट्रोल यहाँ से जंप होके यहाँ पे पहुँच जाता है. तो फिर उसके बाद जब ये 10 स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगे, उसके बाद ये वाला आवर नेक्स्ट गॉट एग्जीक्यूटेड. ठीक है, आवर नेक्स्ट स्टेटमेंट गॉट एग्जीक्यूटेड. ठीक है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसको ऐसे कर दूँ डेकोरेट थोड़ा सा, तो मैं इसको चेक करूँगा, इसको मैं इरेज कर दूँगा. ठीक है, मैंने इसको इरेज कर दिया इस वाले, क्योंकि सी का सिंटैक्स हमें अपने रूल्स के हिसाब से चलना है, तो हम ओपनली कुछ भी नहीं लिख सकते, हमें अकॉर्डिंग टू रूल्स चलना होता है. ठीक है, तो इस फॉल्स को भी मैं यहाँ पे नहीं रख सकता हूँ. ठीक है, यहाँ पे टर्मिनेटर नहीं आता है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है. ठीक है, यहाँ पे टर्मिनेटर नहीं आता है, यहाँ पे टर्मिनेटर नहीं आता है, अदरवाइज हर एक स्टेटमेंट के पीछे टर्मिनेटर लगता है. यहाँ पे आप देख सकते हो टर्मिनेटर, यहाँ पे देख सकते हो टर्मिनेटर, यहाँ पे देख सकते हो टर्मिनेटर, बहुत सारी
जगह है जहाँ पे हमें याद रखना होता है. वी हैव लॉट्स ऑफ प्लेसेस जहाँ पे याद रखना होता है कि हमें कहाँ पे टर्मिनेटर डालना है और कहाँ पे नहीं डालना होता है. ये वाली चीज़ें जो है वाइल, या आप देख लोगे ये चीज़ फॉर एग्जांपल इफ़ देख लोगे, इफ़ यहाँ पे भी कंडीशन आती है, कंडीशन ठीक है, कंडीशन तो उसके बाद इसका ब्लॉक स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे भी टर्मिनेटर नहीं लगता है. ठीक है, बहुत सारी जगह है जहाँ पे हमारा टर्मिनेटर नहीं लगता है. ठीक है, ये चीज़ें हमें याद रखनी होती है. ठीक है, अदरवाइज हर एक स्टेटमेंट के पीछे टर्मिनेटर आता है. दिस इंडिकेटर्स एंड ऑफ स्टेटमेंट. ओके, तो हम इसको सेव कर दूँ. अब मैं इसको एग्जीक्यूट करने जा रहा हूँ, तो ये जो स्टेटमेंट है ये 10 दफ़ा प्रिंट होना चाहिए. तो मैं इसको एग्जीक्यूट कर लेता हूँ. देखिए जी, ये आउटपुट आ रहा है ऐसे करके. क्यों आए ऐसे करके आ रहा है? क्योंकि लाइन जो हमारी वो ब्रेक नहीं हो रही है. तो इस तो आपने देख लिया जो मैं बोल रहा था कि लाइंस अगर हम स्लैश एन ना लगाएं तो लाइंस नई लाइन में नहीं आ जाती हैं. तो इस वाले स्ट्रक्चर को, दिस इज सी, दिस इज सॉफ्ट स्टैक्स, आई एम लर्निंग सी, उसके बाद वहीं पे दिस इज सॉफ्ट स्टैक्स एंड आई एम लर्निंग सी, उसके बाद दिस इज सॉफ्ट स्टैक्स आई एम लर्निंग सी. ओके, इस चीज़ को रिमूव करने के लिए कि हमारा जो आउटपुट है वो लाइन बाय लाइन आना चाहिए जैसा हम चाहते हैं, तो इस चीज़ के लिए हम ये न्यू लाइन कैरेक्टर लगा देते हैं, स्लैश एन न्यू लाइन कैरेक्टर. ये इससे न्यू लाइन हमारी जनरेट कर देता है. ठीक है, इसका नेक्स्ट जो आउटपुट होगा, पहले देखिए क्या करेगा, ये जाएगा फर्स्ट जीरो पे, जीरो को लेस देन 10 है, हाँ जी है, उसके बाद प्रिंट कर देगा. मैंने बोला ये लाइन बाय लाइन, पहले लाइन बाय लाइन चलता है, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड चलता है. पहले लाइन देखेगा ये वाली, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड चलेगा. इसी तरह जब ये प्रिंट एफ पे पहुंचेगा, ये ढूंढेगा इस, पहले दिस प्रिंट करेगा, फिर इज, फिर सॉफ्ट स्टैक्स, फिर एंड, फिर आई एम, फिर लर्निंग, फिर सी, फिर स्लैश एन देखेगा, नाइन लाइन देगा देगा यहाँ पे हमें. ठीक है, नाइन लाइन देगी, उसके बाद ये वाले एग्जीक्यूट कर देगा. ठीक है, तो इस तरह से हमारा प्रोग्राम चलता है. आप देख रहे हो 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 टाइम्स. ओके, दिस इज 10 टाइम्स. उसके बाद आ रहा है ये स्टेटमेंट. ये तब तक ये लूप चलेगा जब तक कंडीशन फॉल्स नहीं होगी. ठीक है, जो ही फॉल्स होगी उसके बाद ये वाला स्टेटमेंट उठेगा. ठीक है, ये वाला स्टेटमेंट उसके बाद उठेगा. ये जब फॉल्स होगा, ये जब फॉल्स होगा तब ये वाला स्टेटमेंट हमारा एग्जीक्यूट हो गया. तो आप देख रहे हो यहाँ पे पहले ये स्टेटमेंट्स हमारे एग्जीक्यूट हो रहे हैं, 10 टाइम्स हमारे ये स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट हो गए, उसके बाद हमारा ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो गया एट द एंड. ठीक है, तो ये हो गया आपका. एक तो एक चीज़ कि अगर मुझे ये प्रोग्राम लिखना था नॉर्मल वे में, ओके, ये आपने एरर देखा, हम ओपनली कुछ भी नहीं लिख सकते हैं. ठीक है, मैं इसको सेव कर दूंगा थोड़ा. तो ये आप देख रहे हो, तो अगर मुझे ये कोड नॉर्मली लिखना होता तो मुझे 10 दफ़ा ये लाइन्स रिपीट करनी पड़ती. ठीक है, अगर ओपनली अगर हम यहाँ पे लिख लेते लूप के बगैर, मानो लूप हमारे पास नहीं होता, तो मुझे ये स्टेटमेंट ऐसे लिखने थे. ठीक है, ऐसे करके. तो आप देख रहे हो कि हमारा जो कोड है वो कितना रिड्यूस हो गया लूप्स के थ्रू. ठीक है, दूसरी चीज़ और हमारा जो टाइम है वो भी बच जाता है. ठीक है, तो मैं इसको क्लोज कर दूं. और एक पॉइंट मैं जोड़ना चाहता हूं, मैंने बोला था इट्स अ ब्लॉक. पहली चीज की ये हो गया ब्लॉक. ठीक है, ये हो गया ब्लॉक, यहां से लेकर यहां तक ये ब्लॉक बन जाता है. ठीक है, इट्स अ ब्लॉक दैट इज यूज्ड टू एग्जीक्यूट अ स्टेटमेंट. दिस इज अ सिंगल स्टेटमेंट और ए सेट ऑफ स्टेटमेंट्स. ठीक है, तो मैं और एक स्टेटमेंट इसमें जोड़ दूंगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा ताकि आपको क्लियर हो कि हम कैसे बोल पाते हैं इसको. दिस इज अ लूप दैट इज यूज टू रन ए स्टेटमेंट और सेट ऑफ स्टेटमेंट. दिस इज वैल्यू ऑफ आई. ठीक है, वैल्यू ऑफ आई, तो मैं आई को प्रिंट कर दूंगा. ठीक है, वैल्यू ऑफ आई, यहाँ पे मैं पर्सन डी कर दूंगा. ठीक है, ताकि इसका फॉर्मेट इंटीजर में आ जाए. ठीक है, तो उसके बाद मैं करूँगा आई यहाँ पे प्रिंट. ठीक है, यहाँ पे मैं टर्मिनेटर जोड़ देता हूँ उसके साथ. तो एंड कर दिया इसको, फिर इसको मैं कर दूंगा एग्जीक्यूट. देखिए कहाँ पे, अच्छा ये प्रॉब्लम होगी. देखिए मैंने स्लैश एन नहीं लगाया तो इसके साथ ये जुड़ रहा है. ठीक है,
देखिए जी, मैं करूँगा यहाँ पे स्लैश एन, ओके, फर्स्ट ये स्टेटमेंट, फिर ये स्टेटमेंट, फिर यहाँ जाएगा, फिर ये स्टेटमेंट, फिर ये स्टेटमेंट, ठीक। तो इट्स ए सेट ऑफ स्टेटमेंट्स मैंने बना दिया, ठीक है। देखिए जी, दिस इज सॉफ्ट एक्स एंड आई एम लर्निंग सी, दिस इज वैल्यू ऑफ आई इक्वल टू जीरो, ठीक है, क्योंकि पहले जीरो होगा, फिर इंक्रीमेंट होगी इसमें यहाँ पे, फिर इंक्रीमेंट होगी यहाँ पे, फिर बनेगा प्लस वन, ठीक है, फिर जाएगा यहाँ पे, फिर होगा ये फिर से प्रिंट, फिर यहाँ पे वन प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो ये हमारा ऐसे चल रहा है, ठीक है। थ्री होगा, फिर फोर होगा, फिर यह चलेगा क्योंकि मैंने जीरो से स्टार्ट किया है, तो ये चलेगा नाइन तक ही, फिर टेन पे ये फॉल्स होगा, ठीक है, जैसे आपने प्रैक्टिकली देखा। तो मैंने बोल दिया कि दिस इज अ लूप इज, मैंने पहले दिखाया आपको एक स्टेटमेंट, ठीक है, रन करके एक स्टेटमेंट दिखाया, उसके बाद मैंने दिखाया दो, उसके बाद मैंने आपको दिखा दिए दो स्टेटमेंट्स, ठीक है, रन करके। तो आई शोड यू टू स्टेटमेंट्स ओवर हियर, सो दो जो डेफिनेशन थी हमारी, दैट्स गोइंग कंप्लीटेड ओवर हियर, सी दो स्टेटमेंट्स, ओके, इट्स अ सेट ऑफ स्टेटमेंट्स। सी मैं आपको डेफिनेशन दिखा दूं, दोनों चीजें, अ लूप इज अ ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट और स्टेटमेंट्स दैट वी आर गोइंग टू एग्जीक्यूट वन और मेनी टाइम्स। मैं आपको अब वन टाइम भी इसको दिखा दूंगा, ठीक है, वन जो हमने यहाँ पे लिखा है। तो उसके बाद अ लूप हेल्प्स अस टू रिड्यूस द नंबर ऑफ कोड लाइन्स, वो भी आपने देख लिया, ठीक है। जैसे मैंने बता दिया प्रीवियस में कि हमें प्रिंट एफ स्टेटमेंट्स बहुत सारे लिखने थे, फिर ये वाला स्टेटमेंट हमें 10 दफ़ा लिखना था, या ये वाला स्टेटमेंट, दोनों स्टेटमेंट्स 10 दफ़ा लिखने थे, ठीक है। ये चला जाता 20 टाइम, 20 दफ़ा हमें लिखने थे, एक तो ये, फिर तो ये 10 दफ़ा, ये 10 दफ़ा, तो 20 दफ़ा, ठीक है। तो हो गया हमारे पास ये चीज़। तो मैं अब आपको बोलूँगा कि कैसे मैं इसको एक ही दफ़ा चला सकता हूँ, ठीक है। मैं कर दूंगा इसको ज़ीरो, इसको मैं कर दूंगा, देखिए जी, इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है, आई इक्वल टू ज़ीरो कर देते हैं ताकि हमारा ये एक ही दफ़ा चले, ठीक है, ओनली वंस हम चलाएंगे, ठीक है। कंपाइल एंड रन, ओके, आई क्लोज दिस, डन, ओके। तो आप देख रहे हो, ठीक है, डेफिनेशन ओनली वंस, ठीक है, दैट वी वांट एग्जीक्यूट फॉर वंस, अ लूप इज अ ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट, स्टेटमेंट दैट वी वांट एग्जीक्यूट फॉर वन और मेनी टाइम्स, वन टाइम्स, ठीक है। मैंने एक ही दफा इसको चलाया, मेनी टाइम्स इसको नहीं चलाया, ठीक है। दिस ऑफ स्टैक्स एंड आई एम गोइंग टू सी, दिस इज वैल्यू ऑफ आई, तो आई देख रहे हो आप जीरो, उसके बाद प्लस वन हो जाएगा यहाँ पे, ये बनेगा वन, उसके बाद यहाँ पे आएगा, ये बोलेगा इसको वन इज इक्वल टू, पहले होता है जीरो, ठीक है, उसके बाद जब इंक्रीमेंट यहाँ पे हो जाती है, बन जाता है वन, तो यहाँ पे पहुँच जाता है वन, वन इज इक्वल टू जीरो, हाँ नहीं है, वन इज नॉट इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पे हमारा जो ये है फॉल्स हो जाता है, ठीक है, ये हमारा फॉल्स हो जाएगा यहाँ पे। मैं इसको थोड़ा सा लिखता हूँ ताकि आपको क्लियर हो पूरा, ठीक है, फॉल्स हो गया यहाँ पे। तो उसके बाद ये सीधे डायरेक्टली कंट्रोल यहाँ पे आ जाता है, तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा प्रिंट हो जाता है। जैसे आउटपुट में दिखाऊँ आपको, दिस इज वैल्यू ऑफ जीरो, वैल्यू ऑफ आई, और नेक्स्ट स्टेटमेंट गॉट एग्जीक्यूट, ठीक है। तो ये था आपका, मैं यहाँ पे कमेंट लगाना भूल गया, तो ये था आपका वाइल लूप, ओके, दिस वॉज योर वाइल लूप। पहले ये कंडीशन चेक करता है, पहले ये कंडीशन चेक करता है, उसके बाद जब कंडीशन ट्रू होगी, यहाँ पे मैं आई जोड़ दूँ इसका, कंडीशन ट्रू होगी तो कंडीशन ट्रू होगी तो फिर इन जाता है, अगर फॉल्स होगी तो ये वाले स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होंगे, जो ही फॉल्स होगी, अगर ट्रू होगा तो ये एग्जीक्यूट होंगे, अगर फॉल्स होगा तो ये एग्जीक्यूट नहीं होंगे, तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाता है। दिस वॉज अबाउट व्हाइल लूप, ओके, थैंक यू।